चलिए भाई लोगों नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। ये देखिए, दुनिया में किसी से मोह करो या ना करो, दुनिया में किसी से मोह करो या ना करो, इन पक्षियों करो। सुबह शाम इनको दाना डालने के लिए जरूर आने का मेरे भाई है। ये पक्षी का कोई नहीं है, हम और आप ही है। इसके लिए पक्षी के ऊपर में दया दृष्टि करें और ये पक्षियों के ऊपर में दया दृष्टि करने से आपको हमेशा अच्छा देगा और खुशहाल रखेगा, मस्त रखेगा। देखो कितने प्यारे हैं, देखिए कितने प्यारे, देखो कितने प्यारे हैं। देखो प्यार, देखो इनका जो है एक दूसरे के प्रति इनका मोह देखिए मेरे भाइयों। चलिए भाई लोगों नमस्कार, राम राम। अगली मुलाकात अगली एपिसोड में वीडियो में होगी। चलिए भाई लोगों नमस्कार।